बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ब्यूटीफुल पाकिस्तानियों। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे अल्लाह ताला की रहमत और फजल के साथ। तो आज का व्लॉग कुछ इस तरह है। आज के व्लॉग में हम आपको एक ट्रैक्टर ट्राली को मिट्टी से लोडिंग होते दिखाएंगे। वो ट्राली को कैसे लोड करते हैं। और ये पीछे आप मशीन देख रहे हैं, क्रेन इसको बोलते हैं। तो इस मशीन से लोडिंग होती है। तो वो पूरा प्रॉपर तरीका दिखाएंगे कि कैसे लोडिंग होती है और इसकी डिटेल आपको बताएंगे। तो आज का व्लॉग यही है। वीडियो को पूरा वॉच करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और आपके जितने भी फ्रेंड हैं, फेसबुक फ्रेंड है, जितने भी सोशल मीडिया के फ्रेंड्स हैं, उनसे मेरा व्लॉग शेयर करें।
ब्यूटीफुल पाकिस्तानियों, आपको बताते हैं कि ये जो क्रेन वाला भाई है, अगर ये कोई और ट्रैक्टर ट्राली का मालिक आता है यहाँ से लोडिंग करवाने के लिए, ये उससे 200 रुपये लेंगे एक ट्राली को लोड करने के। तो फिर ये आगे ट्राली जाकर 1200 हज़ार ऐसे सेल होती है। तो आज का व्लॉग यही था। अपने भाई को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम।